दोस्तों ये मेरा ब्लैक बंगाल और सिरोही क्रॉस का मेरा फार्म है। और ये मेरे देखो सेमी स्टॉल फीड पे रहता है। इनको सुबह शाम 2-2 घंटे करके चराई पे ले जाते हैं। अभी चराई से आने के बाद में बस अपने बेड़े में अंदर घुसने वाले हैं। और चराई पे रहने से इनका हेल्थ ठीक रहता है और इनका जल्दी वज़न भी बढ़ता है। ये मेरा सिरोही नस्ल का ब्रीडर है, अभी 2 दांत पे है।